أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون سورة البقرة آيات 169 اور 171 اب تو خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ دنیا بھر میں ہر جمعہ کسی نہ کسی جماعت میں کوئی نہ کوئی ایسی تقریب منعقد ہو رہی ہوتی ہے کہ ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس جمعے پر ہماری تقریب کا بھی یہ افتتاح کیا جائے
یا اس کا ذکر ضرور ہو جائے. شروع شروع میں دل رکھنے کی خاطر مجبوراً ایسا کرنا پڑے گا, مگر بالآخر یہ ایک ایسی ذمہ داری ہے جسے ادا کرنا میری طاقت سے باہر ہو جائے گا. واقعہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے فضل سے جماعتیں روز بروز ترقی کر رہی ہیں. چند سال پہلے تک جو دنیا بھر میں جماعتوں کی تعداد تھی, اب اس سے تقریباً 2.5 گنی ہو چکی ہے, اور جماعتوں کے بڑھنے کے ساتھ اس قسم کی تقریبات میں بھی اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. پھر جماعتی تقریبات ہیں, مجالسی تقریبات ہیں, انصار اللہ, خدام الحمدیہ, لجنہ ماء اللہ, اطفال الحمدیہ وغیرہ وغیرہ. تو اس لیے شروع میں تو کچھ عرصہ ضرور دلداری کی خاطر اور شوق بڑھانے کے لیے ان خواہشات کو پورا کرنا ہی ہوگا. آج مجلس انصار اللہ یو ایس اے کی طرف سے یہ درخواست ملی ہے کہ کل سے ہمارا سالانہ اجتماع شروع ہو رہا ہے, یعنی ہفتے کے روز سے, اور ساتھ ہی مجلس شورا بھی ہوگی. تو اس موقع پر ہمارے لیے خصوصی پیغام دیں. پہلا تو خصوصی پیغام یہی ہے کہ اللہ مبارک فرمائے اور کثرت کے ساتھ انصار کو اس میں شمولیت کی اور اس اجتماع سے استفادے کی توفیق بخشے. اجتماع میں شمولیت سے ایک رونق سی پیدا ہو جاتی ہے, دلوں میں ولولے سے اٹھتے ہیں, اور انسان دن بدن, یعنی 2-3 دن کے عرصے میں ہی, یعنی دن بدن کی بجائے وقتاً فوقتاً, بلکہ ساتھ بہ ساتھ ایمان میں ترقی کرتا ہوا محسوس کرتا ہے. اور اجتماع کے دوران جو دلوں کی کیفیت ہے, اگر وہ سارا سال رہے تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جماعت بہت تیزی کے ساتھ ترقی کرے. تو میری نصیحت یہی ہے کہ ان کیفیات کی حفاظت کیا کریں. یہ مقدس امانتیں ہیں جو آپ کو جماعتی اجتماعات کے موقع پر عطا ہوتی ہیں, اور وہ جلسہ سالانہ ہو یا دیگر ذیلی تنظیموں کی تقریبات ہوں. سب احمدیوں کا یہ تجربہ ہے کہ ایک غیر معمولی طور پر تموج پیدا ہو جاتا ہے دلوں میں, اور انسان پہلے سے بہت زیادہ اپنے آپ کو جماعت کے قریب پاتا ہے اور نیکیوں کے قریب پاتا ہے. تو ان کی حفاظت کے لیے اس تموج کی حفاظت ضروری ہے. بعض نیکیاں ایسی ہیں جو انسان کو سنبھال لیتی ہیں, اس کی حفاظت کرتی ہیں. بعض نیکیاں ایسی ہیں جن کی حفاظت کرنی پڑتی ہے تب وہ حفاظت کرتی ہیں. ایسی نیکیوں میں سے قرآن کریم نے نماز کی مثال دی ہے, جیسا کہ میں نے گزشتہ خطبے میں بیان کیا تھا, حافظوا علی الصلوات, تم نماز کے ساتھ ایسا سلوک کرو کہ تم نماز کی حفاظت کرو اور نماز تمہاری حفاظت کر رہی ہو. بس بہت سی ایسی نیکیاں ہیں جو حفاظت چاہتی ہیں اور مسلسل حفاظت چاہتی ہیں, اور اس کے نتیجے میں آپ کو ان کی طرف سے بھی مسلسل حفاظت ملے گی. اور اس کا آخری تعلق دل کے جذبے سے ہے اور ولولے سے ہے. اگر ولولہ جھاگ کی طرح اٹھے اور جھاگ کی طرح بیٹھ جائے, 2-3 دن کے اندر سمٹ کر وہیں جولانی دکھائے اور وہیں ختم ہو جائے, تو ایسے ولولے سے مستقل فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا. بس میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر ایسے اجتماع کے وقت ہر فرد کو جو حصہ لے رہا ہو اس کو کچھ نہ کچھ فیصلے کرنے چاہیے, اور ان فیصلوں کی حفاظت کرنی چاہیے. ہر اجتماع کے موقع پر ہر شخص اگر یہ سوچے کہ میں نے جو لذت پائی تھی اسے ہمیشہ زندہ رکھنے کے لیے کیا طریق ہے, تو ایک ہی طریق ہے, اور وہ یہ ہے کہ انسان نمازوں میں باقاعدہ ہو جائے. یہ جو تعلق ہے اجتماع کا نماز کے ساتھ, اس پر جتنا بھی زور دیا جائے کم ہے. واقعہ یہ ہے کہ اگر اجتماع اللہ کی خاطر نہیں, اور جو سرور آپ حاصل کر رہے ہیں وہ خدا کی خاطر نہیں, تو اس اجتماع کا ولولہ ایک جھوٹا ولولہ ہے, اس کو زندہ رکھنے کی ضرورت بھی کوئی نہیں.
ऐसे इज्तिमा का वलवला तो हर मेले पे पैदा होता है, बल्कि बाज मेलों पे जाने वाले जानते हैं कि उनको दीनी इज्तिमात के मुकाबले पर मेलों में शामिल होने का बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा होता है। तो सबसे पहली नसीहत मेरी ये है कि अपने इस वलवले का तजिया करें, तजिया करके देखें कि आपको खुदा के क़ुर्ब की वजह से लज़त आई थी, नेकियों के करीब होने के नतीजे में लज़त मिली थी, या महज इसलिए कि एक हंगामा था, एक रौनक थी, अच्छी नज़में पढ़ी गईं, अच्छी तकरीरें हुईं और एक ज़हनी लुत्फ़ उठाकर आप अपने घरों को वापस लौटे। अगर क़ुर्ब इलाही का एहसास है, अगर ये एहसास है कि नेक लोगों की मजलिस में बैठकर दिन रात नेकी की बातें करके बहुत मज़ा आया है, तो फिर लाजमन इस जज्बे की हिफाजत होनी चाहिए, और ये हिफाजत नमाज कर सकती है और कोई चीज़ नहीं कर सकती। क्योंकि नमाज में आपको बार बार रोज़ाना 5 दफ़ा इन वलवलों का एयादा करना होता है, 5 मरतबा खुदा के हजूर हाजिर होना होता है और उसके साथ अपने ताल्लुकात को उस्तवार करना होता है, उसके उन ताल्लुकात को दिन ब दिन बेहतर बनाते चले जाना है। अगर ऐसा हो तो नमाजें ज़िंदा रहती हैं। एक माना हिफाजत का ये भी है, क्योंकि हिफाजत का शऊर और तवज्जो से गहरा ताल्लुक़ है। गफलत अगर हो तो हिफाजत नहीं रहती। मेरा ज़िंदगी भर का ये तजर्बा है कि नमाजों से मैं अगर हमेशा कुछ ना कुछ नई बात उनमें पैदा करने की कोशिश न की जाए तो नमाजों से इंसान पूरा फ़ायदा नहीं उठा सकता, क्योंकि 5 वक्त की नमाज जहाँ एक नेमत है वहाँ एक पहलू से इसमें एक ख़तरा भी मुज़मिर है। जो चीज़ बार बार उसी तरह वैसे ही जज्बात से की जाए उससे तबीयत में उकताहट पैदा हो जाती है, उससे गफलत पैदा हो जाती है, उसे नींद सी आने लगती है, और इंसान कोशिश करता है कि रस्मी तौर पर इस चीज़ से गुजर जाऊं और फिर अपने दिलचस्प मशागल की तरफ लौटूं। ये जो इंसानी कैफियत है ये इस बात की मज़र है और क़ती शहादत दे रही है कि आपने नमाज की हिफाजत नहीं की, क्योंकि आप नमाज से गाफिल हो रहे हैं, और जब आप नमाज से गाफिल हो रहे हों तो हिफाजत हो ही नहीं सकती। हिफाजत का मज़मून हमा बेदारी का मज़मून है। हिफाजत का मज़मून बताता है कि अपनी नमाज में हमेशा ऐसा तनव्वो पैदा करते चले जाएं कि उसमें एक ताज़गी पैदा हो, एक नई लज्जत पैदा हो, एक नया तारुफ़ नमाज से हासिल हो, और वो जागा हुआ शऊर नमाज की हिफाजत करता है, और इसके नतीजे में फिर नमाज आपकी हिफाजत करती है। इज्तिमा के मौके पर ख़ा वो कैसा ही इज्तिमा हो, जमात का कह लें या तंजीम ज़ैली तंजीमों का, एक मौका ज़रूर मिल जाता है इंसान को इन बातों पर गौर करने का और इनके नतीजे में, इन तजारब के नतीजे में कुछ मुस्तकिल फ़ैसले करने का। मेरा ये मशवरा है कि यूनाइटेड स्टेट्स में जो इज्तिमा हो रहा है वहाँ खुसूसियत के साथ इस रेजोल्यूशन की ज़रूरत है, ये अहद बांधने की ज़रूरत है कि हम रोज़मर्रा खुदा के करीब होने की कोशिश करेंगे, क्योंकि खुदा के करीब होने की कोशिश तो हर जगह ज़रूरी है, लेकिन बाज़ जगह ये बहुत ज़्यादा ज़िंदगी और मौत का मसला बन जाती है। ऐसे गरीब मुआशरे जहाँ खुदा से बिदकाने और दूर हटाने के सामान कम हैं, वहाँ गफलत के नतीजे में फौरी हलाकत वाक़या नहीं हुआ करती। गफलत की हालत में आप रह भी सकते हैं क्योंकि इतने लुटेरे नहीं हैं, इतने डाकू नहीं हैं, इसलिए ख़तरात कम हैं। लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स मगरबी तहजीब की सबसे बुलंद व बाला चोटी है, और मगरबी तहजीब में मज़हब को निकाल कर जो बदियाँ पाई जाती हैं वो तमाम खुदा से दूरी की बदियाँ हैं। इन बदियों की पहचान ये है कि जितना इंसान खुदा से दूर हो उतना ही
مادیت میں لذت پاتا ہے اور خدا کے قرب سے گھبراتا ہے. جتنا وہ اپنی لذت گاہوں کے قریب جاتا ہے خدا کے تصور سے دور ہوتا چلا جاتا ہے اور ان لذتوں کا ایسا عادی ہو جاتا ہے کہ اس کے نتیجے میں پھر خدا کا قرب تکلیف دینے لگتا ہے. بعض باتیں رفتہ رفتہ ہو رہی ہوتی ہیں، آپ کو پتہ بھی نہیں لگتا کہ ہم سرکتے سرکتے کہاں جا پہنچے ہیں اور آگے ہمارا رخ کس طرف ہے. میں نے ایک دفعہ پہلے مثال دی تھی، اپنے بچوں پر نظر رکھ کے دیکھیں کہ ٹیلی ویژن پہ وہ پروگرام دیکھ رہے ہوں اور ان کے کان میں آواز پڑے کہ نماز کا وقت ہو گیا، نماز پڑھو. پھر ان کے چہرے پر جو رد عمل ہے اس کا مطالعہ کر کے دیکھیں. بعض ایسے رد عمل ہوں گے کہ جو پڑھ کر والدین کی ہوش اڑ جانے چاہیے، کیونکہ وہ ان کی قطعی ہلاکت کی خبر دے رہے ہوں گے. ایسی بیزاری سے وہ اٹھیں گے وہاں سے کہ کیا عذاب، کیا مصیبت ڈالی ہوئی ہے. ہم جب کوئی پروگرام دیکھ رہے ہوتے ہیں جی اٹھو نماز پڑھو، اٹھو یہ کرو، اٹھو وہ کرو، یہ رد عمل بعض دفعہ دبا ہوا صرف اداؤں سے معلوم ہوتا ہے، بعض دفعہ لفظوں میں ظاہر ہو جاتا ہے. اور ایسے بچے انتظار کرتے ہیں کہ جب بھی ماں باپ کا دائرہ اثر ماں باپ کے دائرہ اثر سے باہر جائیں، پھر اپنی مرضی کے رستے تلاش کریں، اپنی مرضی کی دلچسپیوں میں حصہ لیں. اور یہ جو ہلاکت ہے یہ سب سے زیادہ مغرب میں آنکھوں میں آنکھیں ڈالے دیکھ رہی ہے ہماری نسلوں کو، اور یہ وہ ہلاکت ہے جو سب سے زیادہ امریکہ میں پل رہی ہے اور وہاں سے پھر باقی ممالک کو ایکسپورٹ ہوتی ہے. تمام تعیش کے جتنے ذرائع نئی دنیا نے ایجاد کیے ہیں ان کے لیے سب سے زیادہ، ان کی پیداوار کی سب سے بڑی منڈی امریکہ ہے. اس منڈی سے ہول سیل پھر یہ مال خرید کر غیر ممالک کو، دساور کو بھیجا جاتا ہے. یہ چند لفظوں میں جو میں نے بات بیان کی ہے، اس پر آپ غور کر کے دیکھیں تو تمام تفاصیل میں یہ بات درست نکلے گی. بس امریکہ جیسے ملک میں رہتے ہوئے جب آپ اجتماعات منعقد کرتے ہیں، انصار کے ہوں یا لجنہ کے یا کسی اور کے، تو دیکھنا یہ ہے کہ ان اجتماعات سے آپ کو باقی رہنے والا فائدہ کیا حاصل ہوا. تمام دوسری تقریریں جو مختلف موضوعات پر ہیں وہ اچھی ہوں گی، مگر سب سے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ امریکہ میں رہتے ہوئے جو اخلاقی خطروں کو خطرات درپیش ہیں، جو ہماری آئندہ نسلوں کو خطرات درپیش ہیں، ان کو سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہوئے سب سے زیادہ زیر بحث لایا جائے اور اس کے متعلق ذرائع اختیار کیے جائیں، تدبیریں سوچی جائیں، ان پر دائماً عمل کرنے کے منصوبے بنائے جائیں اور پھر وقتاً فوقتاً جائزہ لینے کا انتظام بنایا اور نافذ کیا جائے. یہ سارے انتظامات جن کا میں ذکر کر رہا ہوں ان کا خلاصہ وہی ہے جو میں بیان کر چکا ہوں، قرب الہی کی کوشش کی جائے اور نمازوں کو قائم کیا جائے. اور نمازوں کو قائم کرنے میں جیسا کہ میں نے بیان کیا تھا، نماز میں ایسی لذت پیدا کرنا ضروری ہے، نماز سے ایسا تعلق باندھنا ضروری ہے کہ دیگر تعلقات اس کے مقابل پر ہیچ ہو جائیں. یہ اعلیٰ مقصد جب تک حاصل نہیں ہوتا نمازی محفوظ نہیں ہے، کیونکہ اس کی نمازیں محفوظ نہیں ہیں. اور یہ اعلیٰ مقصد حاصل کرنے میں بڑی جد و جہد کی ضرورت پڑتی ہے. اس ضمن میں جو خطرات مغرب کی دنیا میں ہیں وہ مشرقی دنیا سے بہت ہی زیادہ بھیانک ہیں، کیونکہ دو طرح کے فتنے یہاں بے دھڑک گھر گھر میں داخل ہو چکے ہیں اور ہر گھر میں وہ کھل کھیل رہے ہیں اور کوئی ان کو روکنے والا نہیں ہے. ان فتنوں میں سے ایک مغربی آزادی کا تصور ہے. ایسا غیر متوازن تصور ہے، اگر اس کا آپ تجزیہ کر کے دیکھیں تو آپ کو حیرت ہوگی کہ کیسا جاہلانہ خیال ہے، لیکن ہماری نسلوں کو اسی جاہلانہ خیال سے
مذہب سے دور پھینکا جاتا ہے. ان ممالک میں خصوصاً امریکہ میں جب بچہ جوان ہو رہا ہو یا بیٹی بڑی ہو رہی ہو اور بلوغت کی عمر کو پہنچ رہی ہو تو اس کے اسکول کی طرف سے, اس کے گرد و پیش کی طرف سے, اس کے دوستوں کی طرف سے اس کو پیغام ملتا ہے, مبارک ہو اب تم آزاد ہو رہے ہو. اے بچوں, اب تم آزادی کے قریب پہنچ رہے ہو اور اس عمر میں داخل ہو رہے ہو کہ تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے اپنے ماں باپ کے اقدار کی پیروی کرنے کی, مذہبی اقدار کی پیروی کرنے کی, اخلاقی قدروں کی پیروی کرنے کی. یہ ساری فرسودہ باتیں ہیں. اس وقت تک تم پر لازم ہے جب تک تم ماں باپ کے گھر میں رہنے کے پابند ہو, جب تک ان کو کچھ اختیار ہے کہ تمہاری اخلاقی تعمیر میں کچھ کوشش کریں. 18 سال کی عمر پہ پہنچ گئے, اب تم آزاد ہو. جس کے ساتھ چاہو راتیں بسر کرو, جو چاہو گند کرو, جس قسم کے ٹیکے لگوانے ہیں لگاؤ, یہ دنیا چند روزہ ہے, جیسے عیش کرنے عیش کر لو. تمہیں اب کوئی پوچھ نہیں سکتا, کوئی روک نہیں سکتا, تم مادر پدر آزاد ہو. اب یہ لفظ جو محاورہ ہے مادر پدر آزاد ہونے کا, یہ اردو کا محاورہ ہے, بنا اس زمانے میں تھا جب کہ مادر پدر آزاد ہوتا ہی کوئی نہیں تھا, کوئی قسمت کا مارا کہیں آزاد ہو جاتا ہوگا, لیکن یوں لگتا ہے جیسے پیشگوئی کی گئی تھی. اور یہ پیشگوئی سب سے زیادہ امریکہ پر صادق آ رہی ہے. وہاں ہر بچہ بلوغت سے پہلے بھی مادر پدر آزاد ہونے کی کوشش کرتا ہے, نہ ماں کا اثر رہے نہ باپ کا اثر رہے, اور معاشرہ اس کو یہ دھوکہ دیتا ہے اور شیطان اس کے کانوں میں یہ بات پھونکتا ہے کہ تم آزاد ہو, اب تمہیں کیا ضرورت ہے ان پابندیوں کی. اس کا جھوٹ, اس آواز کا جھوٹ اور فریب ایک اور آواز سے ظاہر ہوتا ہے جو ساتھ ہی کانوں میں پڑتی ہے, اور وہ قانون کی آواز ہے. وہ آواز یہ کہتی ہے کہ دیکھو, بلوغت سے پہلے جو انسانوں کے بنائے ہوئے قانون قانون توڑا کرتے تھے, ان کی سزا کم ہوا کرتی تھی, ان میں پوری طرح تم ذمہ دار نہیں تھے, لیکن اب تم ایسی عمر کو پہنچ رہے ہو کہ خبردار ہے جو تم نے کبھی باہر قانون سے باہر قدم رکھا. ہمارے بنائے ہوئے قانون یعنی انسانی قوانین کو اتنی طاقت ہے اور اتنی عظمت ہے کہ اب بلوغت کی عمر کے بعد ان کو توڑنے کا تصور بھی کبھی نہ کرو, ورنہ پہلے اگر تمہیں قتل کے الزام میں صرف وقتی معمولی سزائیں دی جاتی تھیں اگر قتل ثابت ہو جائے تو, کیونکہ بالغ عمر کو نہیں پہنچے تھے, اب اگر قتل کرو گے تو عمر قید بھی ہو سکتی ہے اور بعض ریاستوں میں پھانسی بھی لگ سکتی ہے. تو یہ ایک اور آواز اٹھ رہی ہے, عمر وہی ہے, وہی عمر کی ایک لکیر ہے جس سے قدم دوسری طرف جانے والا ہے. خدا کے قانون کے مطابق ان قوموں کا یہ پیغام ہے کہ اے وہ بچے جو 18 سال کی عمر کو پہنچ رہے ہو, مبارک ہو, تم خدا کی خدائی سے آزاد کیے جاتے ہو. اخلاقی قیود کے متعلق ان کو پیغام ہے کہ اے بچوں جو 18 سال کی عمر کو پہنچ رہے ہو, تمہیں مبارک ہو کہ ہر قسم کی اخلاقی قدروں سے ہم تمہیں آزاد کرتے ہیں. معاشرتی اور تمدنی طور پر ان کو یہ پیغام ملتا ہے کہ اے بچوں جو 18 سال کی عمر کو پہنچ رہے ہو, تم ماں باپ رشتہ داروں پرانی خاندانی اور روایتی قدروں سے آزاد کیے جاتے ہو, کوئی ضرورت نہیں ہے تمہیں اب ان باتوں کی قید کی, جو چاہو کرتے پھرو. اور قانون کی طرف سے یہ پیغام ہے کہ ہاں, انسان کے بنائے ہوئے ہمارے ملک کے قوانین جو ہیں, خبردار جو ان کو ٹیڑھی نظر سے دیکھا. تو عمر ایک ہی ہے اور پیغام دو ہیں, اسی کا نام دجل ہے, اسی کا نام دھوکہ بازی ہے. اگر بلوغت کی عمر کا تقاضا ذمہ داری تک کی عمر کو پہنچنا ہے تو دونوں طرف برابر یہی پیغام ملنا چاہیے تھا, دونوں آوازیں یکساں اور ہم آہنگ ہونی چاہیے تھی, اور ملک کے بڑے بڑے جو بااثر لوگ ہیں یا اسکولوں اور کالجوں میں جو اساتذہ وغیرہ ہیں جو بچوں پر اثر رکھتے ہیں, ان سب کو یہی کہنا چاہیے کہ دیکھو, تم انسانی قانون کی زد میں آ رہے ہو, اخلاقی قانون کی زد میں بھی پہلے سے بڑھ کر ہو, مذہبی قانون کی زد میں بھی پہلے سے بڑھ کر ہو. اگر تم سچے ہو
तो जिस चीज को तुम सच्चाई समझते हो पहले से बहुत ज्यादा जिम्मेदारी से तुम्हें उस पर अमल करना होगा। इससे गरज नहीं है कि तुम ईसाई हो या मुसलमान हो या हिंदू हो या सिख हो, लेकिन तुम उस सच्चाई को जिसको तुमने कबूल कर रखा है, सच्चाई समझ के कबूल कर रहे हो। बस आला इंसानी कदरों का तकाजा है, बलूगत का तकाजा है, बालिग नजरी का तकाजा है कि तुम पहले से बढ़कर इन चीज़ों की कदर करो। लेकिन आप देखते हैं कि इससे बिल्कुल बरक्स दो अलग अलग पैगाम दुनिया को दिए जा रहे हैं। तो इज्तमा के मौके पर आपको ये सोचना चाहिए कि आप किस मुल्क में हैं और इस मुल्क के खतरात हैं क्या क्या, और उनकी निशानदही करनी चाहिए। और ये जो पैगाम अमेरिका के लिए है, यही पैगाम सारी मगरबी दुनिया के लिए है। बसा औकात में मशरकी ममालिक की खराबियों का जिक्र करके उनकी इसलाह की तरफ तवज्जो दिलाता हूँ। अब मगरबी दुनिया में होने वाले इज्तमा के हवाले से मैं समझता हूँ आज के खुतबे को ज़्यादातर इसी दायरे में महदूद रखना चाहिए कि मगरबी दुनिया में जो अहमदियत को यानी हकीकी इस्लाम को मुख्तलिफ़ किस्म के चैलेंज मिल रहे हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के खतरात दरपेश हैं, उनके मुतलिक किस तरह हमें जवाबी कार्रवाई करनी चाहिए। और तरीक़ेकार जैसा कि मैंने बयान किया यही है कि खुलासा तो वही है जो पहले बयान कर चुका हूँ कि खुदा की तरफ वापस जाना होगा। अल्लाह के बगैर कोई हिफाजत नहीं, और अल्लाह तक पहुँचने के लिए नमाज से बेहतर और कोई वसीला नहीं है। इन दो बातों के अलावा अब मैं तफसील से ये बता रहा हूँ कि खतरात की निशानदेही करें, क्योंकि कुरान करीम ने हमें पहले से मुतनब्बे कर रखा है कि शैतान ऐसी तरफों से, ऐसी सिमतों से, ऐसे लिबास में हमले करता है कि तुम उसको देख नहीं रहे होते। बस दो ही वजूद हैं जिनके मुतल्लिक कुरान करीम ने इस किस्म के लफ्ज इस्तेमाल किए हैं कि वो तुम्हें देख रहा है और तुम उसे नहीं देख रहे। एक खुदा है जिसके मुतल्लिक बार बार हमें बताया गया कि देखो तुम ना भी देख रहे हो तो वो तुम्हें देख रहा है, तुमसे तुम उससे गाफिल ना रहना। और दूसरी तरफ दूसरी इंतहा पर ये बता दिया गया कि शैतान भी तुम्हें देख रहा है और तुम उसको नहीं देख रहे, यानी अक्सर आंखें बंद कर लेते हो। इसका यह मतलब नहीं है कि इसलिए तुम जो मर्जी करते फिरो, इसका मतलब यह है कि शऊर पैदा करो कि तुम खुदा को के देखने का अपने अंदर एहसास पैदा कर लो, अपनी फिक्र की नज़र से, अपने जज्बात की नज़र से तुम भी खुदा को देखने की कोशिश करो। और इस पहलू से जितनी रोयत बढ़ेगी उतना ज़्यादा तुम हिफाजत में आते चले जाओगे। दूसरी तरफ शैतान को देखने की कोशिश करो, समझो कि वो किस तरफ से हमलावर होता है। ये आम दुनियावी ज़ुबान में ऐसा ही मज़मून है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम्हारे हिफाजत के सामान कहाँ वाक़िया हैं, कहाँ तुम्हारी बंदूकें, कहाँ तुम्हारे हथियार, कहाँ तुम्हारे साथ के मददगार, कौन से मजबूत खले हैं जिनमें तुम्हें महफूज हो सकते हो, वगैरह वगैरह। और दूसरी तरफ ये पता होना चाहिए कि तुम्हारी कमज़ोरियाँ कौन कौन सी हैं, कहाँ से दुश्मन हमला कर सकता है, नकब कहाँ से लग सकती है, कैसे डाका पड़ सकता है, कौन सी गफलत की कौन से गफलत के ऐसे लम्हात हैं जिनमें आमतौर पर इंसान सो जाता है और दुश्मन बेदार हो जाता है। तो मज़मून यही है जो बयान हुआ है, लेकिन मजहबी इस्तलाहों में वो बातें की गई हैं। बस आपको शैतान के मुतलिक निगाह रखनी चाहिए कि कहाँ से हमला आवर होगा। उन बातों की निशानदेही करते हुए मैंने एक मिसाल दी है, एक आप पर और आपकी नस्लों पर हमला करेगा कि तुम बालिग हो चुके हो, आज़ाद हो, खुदा का कानून अब तुम्हें पाबंद नहीं कर सकता, तुम्हारी ख़ानदानी रवायात की अब कोई कीमत नहीं रही, जो चाहो करते फिरो। ये झूठ है जिसका बच्चों को समझाना ज़रूरी है। ये ऐसा झूठ है जिसके मुतलिक बहुत छोटी उम्र से बच्चों को मुतनबे करना ज़रूरी है और समझाकर उनको हम ख्याल बनाना ज़रूरी है, वरना अगर पहले से अगर उनकी ज़हनी तैयारी आपने ना की तो वो हाथ से निकल चुके होंगे, फिर वो उनकी बात मानेंगे और आपकी रद्द कर देंगे, क्योंकि गैर की बात में उनके नफ्स की तमन्नाएं साथ शामिल हैं।
غیر وہ باتیں کرتا ہے جس کی طرف نفس کا رجحان اور بہاؤ ہے. انسان جانا چاہتا ہے اس طرف جس طرف بلایا جا رہا ہے, اور دوسری طرف وہ ہے جہاں جانا نہیں چاہتا. یعنی مشکل کام ہے, بے لذت کام ہے, ایک بوجھ ہے طبیعت پر, اور کئی قسم کی جذبات کی قربانی کرنی پڑتی ہے. بس خلاصتاً ہماری تربیت کے مسائل یہی ہیں. مزید تفصیل کے ساتھ ان پر نظر رکھنا اور ہر سوسائٹی کی طرف سے جو خطرات درپیش ہیں ان کو پیش نظر رکھ کر پیش بندی کرنا اور سوراخوں کو بند کرنا, یہ قرآنی تعلیم ہے رابطو کے تحت, جس کے بڑے وسیع معنی ہیں. یہ بھی پیغام ہے کہ جن جن ملکوں میں تم رہتے ہو, جن جن سوسائٹیوں میں تم بستے ہو, وہاں کے خصوصی خطرات کی نشاندہی کرو اور ان سوراخوں کو بند کر لو جہاں سے وہ خطرات داخل ہوا کرتے ہیں. جیسے چوہوں کے بلوں کو بند کیا جاتا ہے, جیسے ان سوراخوں کو بند کیا جاتا ہے جہاں سے سانپ بچھو داخل ہو جایا کرتے ہیں, اسی طرح انسانی اخلاقی دنیا کا حال ہے. یہ واقعتاً جانور ہیں جو آیا کرتے ہیں, فرضی باتیں نہیں ہیں. اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ شیطانی نظام کن معنوں میں کس طرح وسعت پذیر ہے کہ ہر حال میں کسی نہ کسی طرح انسان تک پہنچ جاتا ہے. اللہ بہتر جانتا ہے کہ کوئی ایسا شیطان ہے بھی, یعنی ظاہری طور پر الگ وجود یا نہیں, یا ہر شیطان انسان کے نفس ہی میں ہے. ان بحثوں سے الگ یہ بات قطعی ہے کہ شیطان ہے ضرور, خواہ وہ خون میں دوڑ رہا ہو یا باہر سے حملے کر رہا ہو. اس کے حملے دکھائی دیتے ہیں اور نظر آتے ہیں, اس کے وسوسے انسان ہر روز سنتا ہے اور ہر روز اکثر ان کے حق میں جواب بھی دے دیتا ہے. ہر قسم کے وسوسے جو نیکی سے بدی کی طرف کھینچتے ہیں, وہ آنکھ کھلنے سے شروع ہو کر رات آنکھ لگنے تک جاری رہتے ہیں, اور پھر آنکھ لگنے کے بعد بھی وہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. وہ اس طرح کہ جو لوگ بد وساوس کا شکار رہتے ہیں, بری تمنائیں لے کر پالتے ہوئے دن بسر کرتے ہیں, آنکھ لگنے کے بعد بھی, نیند کے بعد بھی ان کی خوابیں اسی مضمون کی چلتی ہیں. وہ جو کچھ کمی رہ گئی تھی دن کے وقت, وہ خوابوں کی دنیا میں پوری ہو جاتی ہے. خواب و خوابیں یاد رہیں نہ رہیں, لیکن یہ ایک طے شدہ مسلمہ حقیقت ہے کہ جیسی سوچیں لے کر انسان سوتا ہے ویسی ہی اس کو خوابیں بھی آتی رہتی ہیں, اور پہلے جو شعوری پیغام ملا کرتے تھے اب وہ تحت شعور میں پیغام ملنے شروع ہوتے ہیں, اور بعض دفعہ وہ زیادہ خطرناک ہوتے ہیں کیونکہ تحت شعور کے پیغام اور زیادہ پوشیدہ ہو جاتے ہیں. جیسا کہ قرآن کریم نے فرمایا ہے, شیطان وہاں سے حملے کرتا ہے یہاں سے تم دیکھ نہیں رہے. بس دن کی جو خیالات, دن کے خیالات ہیں, کسی حد تک انسان واقف ہوتا ہے کہ ہاں مجھے بدی کا پیغام ملا ہے, بدی کی طرف میرا رجحان ہوا ہے. لیکن ان باتوں کو سوچتے سوچتے جب آپ سو جاتے ہیں تو سوتے ہوئے جو تحت شعور میں ہلچل مچتی ہے اور تمنائیں آپ کو خاص سمتوں میں روانہ کرنے کی کوشش کرتی ہیں, آپ کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے. آپ بظاہر بڑے مزے سے نیند سے آنکھیں ملتے ہوئے بیدار ہوتے ہیں اور ایک نیا دن شروع کرتے ہیں, لیکن یہ حقیقت ہے کہ وہ نیا دن بعض دفعہ رات کے بھوتوں کے رات کے بھوت اس نئے دن میں بھی آپ کا تعاقب کر رہے ہوتے ہیں, ساتھ چل رہے ہوتے ہیں, اور وہ دکھائی نہیں دیتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے نفس میں بعض بدیاں کرنے کے فیصلے ہو چکے ہوتے ہیں, لاشعوری طور پر ہو چکے ہوتے ہیں. آپ کو پتہ بھی نہیں کہ میرے نفس نے رات کیا فیصلے کیے ہیں, لیکن آئندہ جب آپ کو آزمایا جاتا ہے تو وہ رات کے فیصلے وہ دن کے فیصلے بن جاتے ہیں. پھر آپ شعوری طور پر وہی حکم مانتے ہیں جو آپ کا لاشعور آپ کو دے رہا ہے. بس یہ بہت ہی گہرا مسئلہ ہے جو قرآن کریم نے ہمارے سامنے رکھا ہے کہ شیطان وہاں سے حملے کرتا ہے جہاں سے دکھائی نہیں دیتا. مومن کا کام ہے
कि उन जगहों की निशानदेही करें, उनको पहचानें और उनके मुकाबल पर मुस्तैद रहे और तमाम दिफाई मंसूबे बनाए और हिकमत के साथ उन तमाम सुराखों को बंद करें जहाँ से सांप, बिच्छू और दीगर मूजी जानवर दाखिल हुआ करते हैं। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो मगरिब में आम होती जा रही हैं, लेकिन अमेरिका से वो अमेरिका में वो बनती हैं और वहीं से अक्सर बाकी दुनिया को बरामद की जाती हैं। उनमें एक है प्रेगनेंसी एंड बर्थ आउट ऑफ वेडलॉक, जिसको अंग्रेजी में मैंने बयान किया है। मतलब यह है कि ऐसे बच्चे पैदा होना जिनको मजहबी कानून की तरफ से कोई पैदा होने का हक नहीं है, जिनको मजहबी कानून मैंने इसलिए कहा है कि बहुत सी दुनिया में मजाहिब हैं, ख़्वाह उनका ताल्लुक़ खुदा से टूट भी चुका हो, वो भी जब बाकायदा अपने शादी ब्याह के रसूम के मुताबिक मियाँ बीवी को मिलाते हैं तो हर मज़हब की रूह से वो बच्चे जायज़ हैं और उनका हक है। बस ख़्वाह वो खुदा से बेताल्लुक़ भी हो चुके हों, ये अल्लाह की रहमत आमा है कि उसने ये हक सारी दुनिया के मज़ाहिब को या रिवाजात को या कवानीन को दे रखा है। मज़ाहिब के अलावा भी वो तमाम रिवाज, तमाम कवानीन, तमाम रस्में जिनकी रूह से मियाँ और बीवी को, मर्द और औरत को मियाँ बीवी करार दिया जाता है, उसके बाद जो भी औलाद पैदा होती है मज़हब की नज़र में यानी खुदा की नज़र में वो जायज़ और दुरुस्त है। इसके लिए ज़रूरी नहीं कि इस्लामी तरीक़ पर शादी हो या किसी हिंदुआना तरीक़ पर शादी हो। मज़हबी बुनियादी कानून जो कुरान करीम ने हमारे सामने रखा है यही है कि हर कौम में अपने रस्म और रिवाज के मुताबिक जो शादियाँ होती हैं उनकी औलाद दुरुस्त है। औलाद दुरुस्त से मुराद ये है औलाद का पैदा होना एक तस्लीम शुदा कानूनी हक है। अमेरिका एक वो मुल्क है जहाँ बदनसीबी से सबसे ज़्यादा इस हक की ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है। एक मौके पर मैंने अदाद शुमार पढ़े तो मैं हैरान रह गया, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि वाक़ेतन तबीयत लरज उठी कि एक अदाद शुमार की रूह से अमेरिका में हर साल पैदा होने वाले बच्चों में 33% नाजायज़ बच्चे हैं। यानी किसी कानून की रूह से भी उनको पैदा होने का हक नहीं मिलता, जब रेड इंडियन का कानून हो या ईसाइयत का हो, कोई भी हो, दुनिया का कानून हो, उनको दुनिया में आने का गोया किसी मज़हब ने, किसी रिवाज ने, किसी कानून ने कोई हक नहीं दिया। और ये रस्म, बद रस्म अमरीका में अब एक वबा की सूरत में चल पड़ी है और इसको कोई जुर्म ही नहीं समझा जाता। सवाल ये है कि अगर जुर्म ना समझा जाए तो क्या ये बच्चे जायज़ होंगे? जहाँ तक रस्म और रिवाज का ताल्लुक है, खुदा ने आज़ादी दी है उनकी रूह से, ख़ब वो कैसे ही रस्म और रिवाज हो, जब भी शादी होगी वो जायज़ औलाद होगी। लेकिन अगर किसी रस्म और रिवाज को की पैरवी भी नहीं की जा रही, खुली आज़ादी है, यानी लड़का और लड़की आपस में एक ताल्लुक ऐसा कायम करते हैं जिसको मुआशरे ने तस्लीम नहीं किया, उसके नतीजे में जो औलाद है उसको हम नाजायज़ औलाद कहा कहते हैं। अगर हर साल तीसरा हिस्सा किसी मुल्क के बच्चे नाजायज़ औलाद बन रहे हों तो 3 साल, 4, 5 साल, 10 साल के अंदर अंदाज़ा ये लगाया जा सकता है कि सारी कौम का खून एक दफ़ा गंदा हो चुका है। और ये कै बार हो चुका है अल्लाह बेहतर जानता है। एक पहलू तो ये है जिसकी तरफ मैं मुतवज्जह करना चाहता हूँ, इफ़त और इस्मत की तरफ आपको अमेरिका में खसूसियत के साथ वापस आना होगा और इसके लिए बहुत वसी जद्दोजहद करनी होगी। ऐसी जद्दोजहद जो जमाती हदूद के अंदर महदूद न रहे बल्कि उछल कर बाहर सोसाइटी में निकले। अंसारुल्लाह के लिए एक बहुत अच्छा मौका है क्योंकि खुदाम इस किस्म की जद्दोजहद
अगर शुरू करें तो उनके अपने लिए खतरात लायक हैं। कई ऐसे मौके होते हैं जहां औरतों को भी समझाना पड़ता है, माँ बाप के पास जाना पड़ता है, एक मुहिम चलानी है जिसमें ताल्लुकात इस नौइयत के हैं कि बड़ी उम्र के लोग ज़्यादा बेहतर ढंग में इस मुहिम को चला सकते हैं। इसलिए अंसारुल्लाह को मेरा दूसरा पैगाम यह है कि इस बात की निशानदेही जो मैंने की है, इस सुराख से सारी आला कदरों को ख़तरा है, क्योंकि ये दरअसल इस बात का पैगाम है कि आपकी अगली नस्ल को किसी चीज़ की कोई परवाह नहीं रही और उनकी ज़िंदगी खालिसतन लज्जत तलबी के लिए वक्फ हो गई है और इतना ज़्यादा आगे बढ़ चुके हैं कि उनको किस बात किसी का बात का खौफ नहीं रहा, कोई जिम्मेदारी नहीं रही, कोई जवाबदेही नहीं है, जो चाहें करें और मुआशरा उसको कबूल कर लेगा। ऐसी सूरत में आइंदा की सारी नस्लों के तबाह होने का ख़तरा है, क्योंकि इसका मतलब ये बनता है कि सिंगल पेरेंट्स यानी एक वालिद या वालदा बच्चों को की देखभाल करें और नाजायज़ बच्चों की औलाद की सूरत में महज वालदा के सुपुर्द हो जाता है और उसने ही उसकी देखभाल करनी है और जैसी हालत में वो पैदा हुआ है वो माँ उसको अखलाकी तालीम दे भी नहीं सकती, वो उसको इस्मत की तरफ बुला ही नहीं सकती और ऐसे बच्चे शुरू ही से हाथ से निकले हुए हैं। यहाँ ज़िमनन मैं आपको ये बात भी बता दूँ कि जहाँ तक मैंने कुरान करीम का या सुन्नत का मुतालिया किया है, हक के लिहाज से खुदा की नज़र में और इस्लाम की नज़र में हर बच्चा बराबर है और मुआशरा उसको उसके बुनियादी इंसानी हक से इसलिए महरूम नहीं कर सकता कि वो नाजायज़ औलाद है। नाजायज़ का ताल्लुक माँ बाप से है, नाजायज़ का ताल्लुक उस मुआशरे और सोसाइटी से है जिसने वो नाजायज़ काम अपने सामने होने दिया है। लेकिन जो औलाद पैदा होती है वो बेकसूर है, क्योंकि कुरान करीम से पता चलता है कि हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है और फितरत से मुराद अल्लाह की फितरत है। कहीं कुरान में आपको ये फ़र्क दिखाई नहीं देगा कि फलां किस्म का बच्चा फितरत पर पैदा होता है और फलां किस्म का बच्चा फितरत पर नहीं पैदा होता। इसलिए इस बुनियादी बात को भी पेश नज़र रखना चाहिए। मैं इसलिए समझा रहा हूँ कि बाज़ दफ़ा अहमदी वालदैन जिनके यहाँ औलाद नहीं हो, वालदैन नहीं कहना चाहिए, मियाँ बीवी जिनके यहाँ औलाद नहीं होती, मुझसे पूछते हैं कि हमने फलां जगह से बच्चा मांगा है, अगर वो बच्चा निकला जिसकी वल्दियत ही जायज़ नहीं तो फिर हम क्या करेंगे, हमारे लिए दुरुस्त है कि नहीं। तो मैं ऐसे सब मियाँ बीवी हों या दूसरे लोग हों सबको ये समझाना चाहता हूँ कि कुरान ने हर बच्चे को एक बराबर आज़ादी दी है और बराबर इंसानी कदरों में हकदार करार दिया है और हर बच्चे की इज़्ज़त नफ्स कायम फरमाई है। जो उस इज़्ज़त नफ्स पर हमला करता है वो जहालत से करता है और वो खुदा के मुकाबले पर खड़ा होता है। इसलिए हर बच्चा मासूम है, इस बात को पल्ले बांध लें, हरगिज़ ऐसी सोचें ना सोचें या ऐसा रवैया अख्तियार न करें जिससे खुदा ताला की तरफ से दुनिया में ज़ाहिर होने वाले बच्चे ख़ाव उसके कानून के मुताबिक हों या गैर कानून के ख़िलाफ़ हों मुख्तलिफ़ तरह के सलूक के मोहताज समझे जाएं। इंसानी कदरों में सब बराबर के शरीक हैं। फिर ला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्र उख़्रा का कानून है, एक बोझ उठाने वाले का बोझ दूसरी जान पर नहीं डाला जाएगा। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, खुदा किसी जान को उसकी ताकत से बढ़कर तकलीफ़ नहीं देता। तो बच्चा जो मासूम पैदा हुआ है उस बेचारे पर माँ बाप का बोझ क्यों डाला जाए, जिसने गुनाह किया है वही कमाएगा। और जो बेतौफीक है जिसको ये भी इख्तियार नहीं कि मैं
दुनिया में आऊं या ना आऊं, इस मामले में उसका कोई दखल ही नहीं है। उसको कैसे खुदा पकड़ सकता है? ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा के ऐलान के बाद उसकी पकड़ और उसका मुआवजा हो ही नहीं सकता। लेकिन मुआशरे पर यह जिम्मेदारी है कि आइंदा उनको वाकईतन बाखुदा बनाने की कोशिश करें। अगर उनके साथ अच्छा सलूक हो, उनसे रहमत का सलूक हो, उनकी तरबियत की तरफ तवज्जो हो, तो ये लोग बाखुदा बन सकते हैं। बस दो तरह की जिद्दोजहद हमें करनी होगी। अव्वल, इस बुराई की बेखकनी के लिए खुसूसन मग़रिबी ममालिक में मजालिस अंसारुल्लाह को मंसूबे बनाने चाहिए और हत्तल मकदूर कोशिश करनी चाहिए कि अहमदी नस्लों में इफ़त का एहसास पैदा हो और इस बुराई की जड़ें उखेड़ी जाएं। क्योंकि अगर इस बुराई की जड़ें ना उखेड़ी गईं तो ये बुराई अब अपने इंतकाम पर आमादा हुई बैठी है। इस बुराई से ऐसी बीमारियां जन्म ले चुकी हैं जो इन बच्चों को ना हक दुनिया में दाखिल करने वालों को इस दुनिया से निकालने का इंतज़ाम करेंगी। ये खुदाई इंतकाम है और एड्स के ज़रिए इस इंतकाम की दाग बेल डाली जा चुकी है और दिन ब दिन इसके खतरात बढ़ रहे हैं। लेकिन जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, ये बीमारी गालबन इस सदी के आखिर पर, आखिरी दो तीन सालों में तेज़ी के साथ फूटेगी और बहुत बड़े पैमाने पर इन मुजरमों को हलाक करेगी। तो इस बात को भी पेश नज़र रखें। तो जमात अहमदिया का फ़र्ज़ है कि इंसान को हलाकत से बचाने के लिए हर मुमकिन कोशिश करे। फिर एक और फ़ायदा इस कोशिश का यह है कि चूंकि ये कोशिश चारों तरफ मुआशरे में की जा रही होगी, इसलिए अहमदियों के महफूज होने के ज़्यादा इम्कानात पैदा हो जाते हैं। वो लोग जो बाशऊर तौर पर अपने गिर्दो पेश को बचाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला के फजल के साथ वो खुद महफूज होते चले जाते हैं और कम ख़तरा है उनके खुद हलाक होने का। तो एक ये ख़तरा है जिसकी तरफ मैं निशानदही जिसकी कर रहा हूँ कि बहुत तेज़ी के साथ ये बीमारी फैलती चली जा रही है और वबाई शक्ल इख्तियार कर रही है। और इसकी रोकथाम के लिए वो तमाम इकदाम करने होंगे जो इस्लामी मुआशरे ने पहले से कर रखे हैं। कुरानी तालीम ने पहले से ही एक मंसूबा बना रखा है, उस मंसूबे पर अमल दरामद का मंसूबा आपने बनाना है। मंसूबा पहले से मौजूद है। औरत और मर्द के मुतल्लिक जो फासले डाल रखे गए हैं, जो अखलाकी तालीम दी गई है, अपनी सजावट किसके सामने ज़ाहिर करनी है, किसके सामने नहीं करनी, और दूसरे ऐसे कवानीन, मसलन शराब की मनाही है, बेपर्द मजालिस, औरत और मर्द की मजालिस का इकट्ठे लगाना और बेहयाई के साथ गुफ्तगू करना, बेहयाई के लिबास में रहना वगैरह वगैरह, एक लंबा मंसूबा है जो कुरानी तमद्दुन और तहजीब में पहले से मौजूद है। यानी कुरान की पेशकर्दा तहजीब और कुरान की पेशकर्दा तमद्दुन में पहले से मौजूद है। आपने उस मंसूबे पर नज़र रखकर ये मंसूबा बनाना है कि उसको दोबारा राइज कैसे करना है। ये बड़ा मुश्किल काम है। एक पर्दे के मुतल्लिक ही आप गुफ्तगू करके देख लें, आपको कैसे कैसे जवाब मिलेंगे। एक दफ़ा मैंने इस्लामाबाद पाकिस्तान के मुतल्लिक मुझे इत्तला मिली कि वहाँ ख्वातीन पर्दे में ज़्यादा बेहतियात होती चली जा रही हैं। तो मैंने रब्बा पैगाम भिजवाया कि तमाम तरफ से कोशिश करें, सिर्फ लजना का काम नहीं, वज़ारत इस्लाह और इरशाद, खुदामुल अहमदिया, अंसारुल्लाह वगैरह सब मिलकर मजमूई तौर पर एक मुहिम चलाएँ और अपनी बहनों को समझाएँ, अपनी बच्चियों को बताएँ कि इसमें क्या क्या ख़तरात हैं। पर्दे के मुतलिक ये मुअय्यन नहीं मैंने किया कि ज़रूर बुरका पहना जाए, मगर ये बताया कि बहुत से खुतबात में मैं अमूमी रोशनी डाल चुका हूँ, पर्दा और ना पर्दा इन दोनों के दरमियान एक फ़र्क है, और वो बुरका या बुरके का ना होना नहीं है, वो फ़र्क एक रुझान का फ़र्क है और साफ पहचाना जाता है। एक लड़की बाज़ दफ़ा बुरके में भी बेपर्द होती है,
और दूसरी लड़की आम लिबास में भी पर्दादार होती है। तो मैंने उनको समझाया कि जो रुझान है वो दरअसल हकीकत में पर्दे से आज़ादी का रुझान है, बाकी बहाने हैं कि हम बुरका नहीं पहन सकते। जो नज़र आ रहा है वो खतरात हैं कि एक मुआशरे से मुतासर होकर उसके सामने सजदा रेज हो चुकी है एक सोसाइटी या बाज़ लोग उस सोसाइटी के, और फिर वो बहाने हैं कि जी बुरके में भी तो लोग बेहया होते हैं, उनको क्यों नहीं पहले आप रोकते, हमारी तरफ आते हैं और हम पहन भी नहीं सकते, और इस किस्म की बेहूदा बातें। तो मैंने उनको समझाया कि आप बात वो पेश करें जिसका हकीकी जवाब कोई ना हो, पर्दे की रूह के कायम करने का जहाद है। और माँ बाप को समझाएं कि अपनी बच्चियों को जब आप कॉलेजों में भेजते हैं बेपर्द और उसी तरह हैं जिस तरह बाकी मुआशरा है, तो उनको खतरात हैं, उसके नुकसान होंगे। उस मुहिम के जवाब में जो तलख बातें पैगाम पहुँचाने वालों को सुननी पड़ी हैं, उसकी तलखियाँ मुझ तक भी पहुँचती थी बाकायदा, और यूँ लगता था जैसे इंतकाम लिया जा रहा है कि इसलाह की कोशिश क्यों की जा रही है। तो एक ही पहलू जो सिर्फ पर्दे का पहलू है, उसी के लिए अगर आप जिद्दोजहद करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितने सब्र की ज़रूरत है। हर अच्छी बात के जवाब में एक बुरी बात आपको सुननी पड़ेगी, क्योंकि जो शख्स ये फैसला कर चुका हो कि मैंने दुनिया की लज़्ज़त याबी में किसी दूसरी कदर की परवाह नहीं करनी, मैंने अपने मज़े की ज़िंदगी ज़रूर बसर करनी है, कौन होता है मेरी आज़ादी को रोकने वाला, जब आप उसकी भलाई की बातें उससे कहते हैं तो वो गुस्सा करता है, वो नाराज़ होता है, वो भड़कता है आगे से, वो समझता है कि मेरी आज़ादी पर भी हमला किया गया और मेरी इज्जत पर भी हाथ डाला गया, ये होता कौन है मुझे संभालने वाला, मुझे समझाने वाला। बस नसीहत का काम बहुत ही मुश्किल काम है, और जितना मुश्किल काम है उतना ही ज़्यादा हिकमत और सलीके की ज़रूरत है, बात कहने के अंदाज़ में फ़र्क हो जाता है। बस ये नहीं है कि आपने महज एक पैगाम है जो आगे पहुंचा देना है, ये सवाल पैदा होगा कि कैसे पहुंचाया जाए, किन लफ्ज़ों में बात की जाए, क्या बराह रास्त पैगाम पहुंचाया जाए या किसी और ज़रिए से पहुंचाया जाए। मसलन एक बच्ची को आप किसी ऐसी हालत में देखते हैं और खुदामुल अहमदिया या अंसारुल्लाह या लजना की तरफ से उसको या माँ बाप को पैगाम मिल जाता है कि आपकी बच्ची फ़लाँ हालत में देखी गई, तो क्या आपका ख्याल है कि इससे फ़ायदा होगा? हरगिज़ नहीं, बच्ची भी भड़केगी, माँ बाप भी भड़केंगे, गुस्सा पैदा होगा, निज़ाम के ख़िलाफ़ मुराफरत की एक मुहिम चलाई जाएगी, वो कहेंगे तुम अपनी बच्चियाँ पहले संभालो, हमने देखी हुई हैं तुम्हारी बेटियाँ भी, वो फलां ये करता फिरता है और फलां ये करता फिरता है और जो अंदर हो रहा है वो सब कुछ हमें पता है। ये टकसाली के जुमले हैं जवाबी हमले के, ये ज़रूर सुनने पड़ते हैं। तो इस्लाह की मुहिम चलाना कोई मामूली बात नहीं है, इसमें गैर मामूली हिकमत की भी ज़रूरत है और गैर मामूली सब्र की भी ज़रूरत है। हिकमत से अगर मंसूबा बनाया जाए तो अल्लाह ताला के फ़ज़ल से फ़ायदा पहुँचता है। चुनांचे मैं कोशिश करता हूँ जब भी मुझे किसी घर के मुतल्लिक इत्तला मिले मौयन के फ़लाँ घर है उसमें ये ख़राबियाँ पैदा हो रही हैं, तो मुख्तलिफ़ ज़राए से समझा कर उनको कि यूँ आपने ये कोशिश करनी है, उनको ताकीद करता हूँ कि इस ज़रिए से फ़लाँ ज़रिए से इस एहतियात के साथ इस घर को संभालने की कोशिश करें, और अल्लाह ताला के फ़ज़ल के साथ इल्ला माशाअल्लाह इतना हैरत अंगेज़ तौर पर मुस्बित नतीजा ज़ाहिर होता है कि दिल अशश कर उठता है कलाम इलाही की सच्चाई पर, जिसमें फरमाया गया फ़ज़क्किर इन नफ़ात ज़िक्रा, नसीहत कर और याद रख नसीहत अगर हकीकी हो सच्ची हो मोहम्मद रसूलुल्लाह जैसी की नसीहत जैसी हो वो ज़रूर फ़ायदा देगी। बस बहुत बड़ी मुहिम है जो हमारे सामने है, और मग़रिबी माशरे की सिर्फ एक ही बुराई मैंने अभी बताई है, बहुत से ऐसे रुझानात हैं जो सख्त मौलिक हैं, बाद उनमें से बड़े हैं बाद छोटे हैं, लेकिन बड़े और छोटे एक किस्म की मखलूक से ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी एक कबील है, एक ख़ास तरस के वो अखलाक की बद अखलाकियाँ हैं जो एक दूसरे को ताकत देती हैं, और बज़ाहिर देखने में बाज़ दफ़ा एक छोटी सी अलामत ज़ाहिर होती है और आप समझते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ता है या
जो जिस शख्स में जाहिर हो रही है वो समझता है इससे क्या फ़र्क पड़ता है। मैंने देखा है जब नौजवान बच्चियाँ ये फैसला कर लें कि हमने बिदकना है और कवानीन या अखलाकी कदरों से बाहर निकलना है, तो उनकी बालों के अंदाज़ में, उनके कपड़ों के अंदाज़ में छोटी छोटी तब्दीलियाँ होती हैं और हर नज़र उसको पहचान सकती है। अगर आप ये कहें उनके माँ बाप को कि इसके बाल ऐसे थे, तो माँ बाप भड़क कर कहेंगे तुम कौन होते हो उसके बालों को मितले, उसका हक है जिस तरह मर्जी रखे। आप कहें उसके कपड़े ऐसे थे, कहते तुम कौन होते हो अपनी बेटियों के कपड़े संभालो, खबरदार जो हमारी बेटियों के कपड़ों पर बात की। ये तरीका नहीं है समझाने का। इलामतें सच्ची हैं, उन्होंने जो पैगाम दिया वो ज़रूर सच्चा है, लेकिन माँ बाप को समझाते वक्त मोहब्बत और हमदर्दी और गहरे दर्द के साथ अलहदगी में उनको कहना होगा कि आप अपने बच्चियों की हिफाजत करें, हमें तकलीफ होती है, आपका फिक्र है, आपको सदमा पहुंचेगा। और सिर्फ एक नहीं, और कई अंदाज हैं, फिर साथ उसके लिए दुआएं करनी जरूरत करने की बड़ी ज़रूरत है। बाज़ नौजवान खुदाम मुझे यहाँ इज्तमात पर भी ऐसे मिलते हैं जो नए नए जमाती कामों में शामिल हो रहे होते हैं, किसी के कान में बुंदा लटका हुआ, किसी का आगे से बटन खुला है और ख़ास तौर पर बाल दिखाए जा रहे हैं। और अमेरिका में तो ये भी रिवाज है कि अगर छाती पे बाल ना हो तो विग लग गए हैं, नई किस्म के विग बन गए हैं, और वो समझते हैं कि ये एक ख़ास इलामत है मर्दानगी की। मर्दानगी की इलामत क्या है और किसके लिए है? मासूम बच्चियों के लिए है। एक पैगाम है कि हम हाजिर हैं, एक पैगाम है कि हम तुम्हें उकसाने के लिए भी हाजिर हैं। अब देखने में एक बूंदा है छोटा सा, देखने में एक बटन खुला, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? लेकिन ये सारे वो शैतान के भेस है, जहाँ शैतान आम आदमी को दिखाई नहीं देता, मगर अगर पहचानने वाली नज़र हो तो उसको साफ दिखाई देता है। अब ऐसे शख्स को आप कह देंगे जी तुमने बूंदा पहना, वो कहेंगे पागल हो, तुम्हें तुम्हारी मर्जी, जो मर्जी करते फिरो, मैं पहनूंगा, बटन खुला तो तुम्हें क्या तकलीफ़ है, तुम भी खोल लो, ऐसे जवाब देंगे। लेकिन मैंने देखा है जिन अहमदी बच्चों को मैंने प्यार से दर्द के साथ समझाया है, वो ज़रूर समझते हैं। अहमदियों में एक खूबी है, वो खूबी है उन्होंने मसीह मौत को कबूल किया, वक्त के इमाम को माना है, इसलिए नेकी की कबूलियत का जज्बा पैदा हो चुका है। इस जज्बे से जैसा फ़ायदा आप उठा सकते हैं, दुनिया में और कोई कौम ऐसा, कोई इस्लाह करने वाला ऐसा फ़ायदा नहीं उठा सकता। क्योंकि ये जमात अगर मुत्तकियों की नहीं तो मुत्तकियों का मिजाज रखने वाली जमात ज़रूर है। ऐसी जमात है जिसके फितरत के अंदर तकवा का मादा गूंधा गया है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की इस इबारत पर मैं इस खुतबे को ख़त्म करता हूँ, फरमाते हैं नसीहत करना और बात पहुँचाना हमारा काम है। यूँ तो हम देखते हैं कि इस जमात ने इखलास और मोहब्बत में बड़ी नुमायाँ तरक्की की है। बाज़ औक़ात जमात का इखलास, मोहब्बत और जोश ईमान देखकर खुद हमें ताज्जुब और हैरत होती है, और यहाँ तक कि दुश्मन भी ताज्जुब में है। हज़ारहा इंसान हैं जिन्होंने मोहब्बत और इखलास में तो बड़ी तरक्की की है, मगर बाज़ औक़ात पुरानी आदात या बशरियत की कमज़ोरी की वजह से दुनिया के उमूर में ऐसा वाफिर हिस्सा लेते हैं कि फिर दीन की तरफ से गफलत हो जाती है। यह है तज़किरा, इसको कहते हैं इलाही समझाने का रंग। प्यार और मोहब्बत के साथ उनके दिलों को पसमाएं, उनको मायल करें, उनकी खूबियों पर नज़र रखें, उनका एतराफ़ करें, और फिर उन खूबियों से फ़ायदा उठाते हुए नेकी की तरफ उनको बुलाएं, उन खूबियों का हवाला देते हुए उनको बदियों से बाज रखने की कोशिश करें। इसी मजमून को आगे बढ़ाते हुए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हमारा मतलब यह है कि बिल्कुल ऐसे पाक और बेलौस हो जावें कि दीन के सामने उमूर दुनियावी की हकीकत न समझें। यह है वो आखिरी फैसले की ताकत जो हमारी तकदीर का फैसला करेगी। अगर हम इनफरादी तौर पर और कौमी तौर पर यह मिजाज पैदा कर लें कि जब भी दुनिया का मुकाबला दीन से होगा दुनिया हारेगी और दीन ज़रूर जीतेगा, तो फिर इस कौम को दुनिया की कोई ताकत मार नहीं सकती।
ये वो जिंदगी का राज है, जिसके साथ आप चिमट जाएं तो हमेशा की जिंदगी पाने वाले बन जाएंगे। फरमाते हैं और किस्म किस्म की गफलतें जो खुदा से दूरी और महजूरी के बायस होती हैं दूर हो जाएं, जब तक ये बात पैदा ना हो उस वक्त तक हालत ख़तरनाक है और काबिल इत्मीनान नहीं, क्योंकि जब तक इन बातों का ज़र्रा भी मौजूद है तो अंदेशा है कि एक दुबदुबा लगी रहती है कि किसी वक्त ये बातें ज़ोर पकड़ जावें और बायस हफ्ते आमाल हो जावें। जब तक एक किस्म की मुनासिबत पैदा नहीं होती तब तक हालत काबिल इत्मीनान नहीं होती। तो मैं समझता हूँ कि हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जिस तरह फरमाया है, जमात में तक़वा नेकी हुस्न का मादा मौजूद है। इस वक्त अगर नसीहत करने वाले हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का अंदाज़ इख्तियार करते हुए नसीहत करें तो उनको बहुत कुछ फ़ायदा हासिल हो सकता है। बहुत से बिदके और दूर जाते हुए अहमदी नौजवान या उनके वालदैन वापस आ सकते हैं। और आजकल जबकि टेलीविज़न के ज़रिए तमाम दुनिया में खुतबात नशर हो रहे हैं, इतलाएँ ये मिल रही हैं कि जमात में पहले से बढ़कर वलवला पैदा हो गया है। बड़े जोश और शौक़ के साथ बड़े भी और छोटे भी कसरत से आते हैं। और इसी ज़िक्र में मैं इस बात को अब ख़त्म करता हूँ, क्योंकि अब कसरत से शिकवे आ रहे हैं कि पहले आप हमारे मुतलक बातें किया करते थे, हम क्या करते हैं, किस तरह देखते हैं, क्या होता है, बड़ा मज़ा आया करता था, अब एक दो खुतबों से आपने ज़िक्र नहीं किया। तो शिकवा दूर करने के लिए दो बातें बता देता हूँ। एक तो एक शख्स ने बताया कि शौक़ का ये हाल है कि बच्चे भी बड़ी संजीदगी से उस जुमे का इंतज़ार करते और अपने प्रोग्रामों को उसके मुताबिक ढालते हैं। उसने कहा मैंने एक घर में फ़ोन किया तो बच्चे से कहा क्या हाल है, उसने कहा माँ बाप तो अभी आए नहीं, मगर कल चूँकि जुमा है और सुबह हमने जल्दी अमरीका की बात है सुबह जल्दी खुतबा सुनना है, इसलिए मेरा छोटा भाई अभी सो चुका है और मैं फ़ौरन सोने जा रहा हूँ, मेरे पास ज़्यादा बातों का वक्त नहीं है। तो अब वो बच्चे को पता था सुबह जल्दी उठना है और खुतबा सुनना है। ये इलामत है कि खुदा ने नसीहत के लिए इन लोगों को हमारे करीब कर दिया है। इस वक्त फ़ायदा उठाएं, इस वक्त नसीहत से इनको हमेशा के लिए अपना बना लें। दूसरे एक जर्मनी से ख़त आया एक खातून का कि मैं अपने बच्चे की एक प्यारी सी अदा बताती हूँ कि एक खुतबे के मौके पर गालिबन रसूल सल्लम के ज़िक्र पर आपकी आँखों से आंसू जारी हो गए, तो मेरा बच्चा दौड़ा टेलीविज़न की तरफ और जेब से रुमाल निकाल रहा था। मैंने कहा ये क्या कर रहा हो, उसने कहा मैं आप आंसू पोंछने जा रहा हूँ। तो ये जो नई नस्ल है इस टेलीविज़न के खुतबात की बरकत से एक अजीब इनकलाबी दौर में दाखिल हो चुकी है। यहाँ से नसीहतें शुरू करें, इनको अपनाएं, इनको इस्लामी कदरों के करीब करें, और जो बड़े निस्बतन नरम हो रहे हैं और पहले सख्त दिल थे इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए उनको नसीहत करें। तो मैं यकीन रखता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला अमरीका में जमात अहमदिया कम से कम पहले अपने तमद्दुन और माशरे को इस्लामी बनाने में कामयाब हो जाएगी, और अगर ऐसा होगा तो बाकी अमरीका के लिए भी उम्मीद हो सकती है, वरना कोई उम्मीद का पहलू बाकी नज़र नहीं आता। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وذوقوا يستجب لكم ولذكر الله أكبر.